बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यहाँ पर आपको बड़ी अपडेट से आगाह करते चले। ये खबर आ चुकी है महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और अहम अपडेट के साथ। महकमा मौसमियात का कहना है कि मतलब से मुल्क पर के अंदर बड़ी तबाही होने जा रही है। मतलब फिर से महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक मौसम में बड़ी तब्दीलियाँ गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ बलाई इलाकों, पंजाब, खत्ता पठवार, इस्लामाबाद और पिंडी, अफसाबाद, खुशाब, मंडी, बावद्दीन, इसके साथ साथ लिया, बखर और उसके साथ साथ महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर डिवीज़न और मुख्तलिफ सरगोदा, उसके साथ साथ लाहौर, सरगोदा, डीजी खान, मीरपुर, अदात कश्मीर, मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों, बुलाई और वस्ती पंजाब और इसके साथ साथ महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों, एबटाबाद, मानसेरा, नारायण कागान और इसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों में मौसम के हवाले से ताज़ा तरीन तफसीलात से आपको आगाह करते चलें। महकमा मौसमियात का कहना है कि अभी जो बारिश आज जो है वो बरोज़ जुमरात और इसके साथ साथ कल बरोज़ जुम्मा मज़ीद जो है आइंदा से 3 से 4 रोज़ के दौरान मुल्क के अंदर किसी खतर खा बारिश का इम्कान मौजूद नहीं। ताहम महकमा मौसमियात का कहना है कि एक और तूफ़ानी और मगरबी सिलसिला पाकिस्तान के अंदर पहुँच चुका है। एक मतलब फिर से महकमा मौसमियात का इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। महकमा मौसमियात ने वैदर लफ्ज़ के लिए बड़ी खुशखबरी सुना दी है। एक बड़ी तबाही पाकिस्तान के अंदर होने जा रही है। बारिशों का ख़तरनाक और तूफ़ानी मगरबी सिलसिला पाकिस्तान के अंदर 12 से 11 से जो है वो 12 सितंबर के दौरान मुल्क के अंदर एक्सपेक्टेड है। इससे डेट जो है वो आगे भी जा सकती है। यहाँ पर आपको बताते हैं महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद तूफ़ानी सिलसिला मुल्क के अंदर दाखिल होने जा रहा है, जो कि मुल्क के मुख्तलिफ शुमाली और बलाई इलाकों पर असरअंदाज होगा। मुल्क के मगरबी इलाकों पर भी असरअंदाज होगा और मुल्क के दीगर जो बलाई और बस्ती इलाके हैं उनमें जो है वो उन पर भी असरअंदाज होगा, जिससे खत्ता पठवार, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, गिलगित बल्तिस्तान के बलाई इलाकों और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के ज़ीरी और बलाई दोनों इलाकों, सिंध के, कश्मीर के अंदर, कराची के अंदर और दीगर मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो शदीद बारिश होंगी और कहीं पर हल्के फुल्के बादल छाए रहेंगे, कहीं पर हल्की बारिश होगी, जिससे मौसम सरमा का आगाज़ हो जाएगा।